नाउ यू माइट बी थिंकिंग कि यार ये पीसी महंगा होने वाला है, बट ऐसी बात नहीं है। ये अंडर 40,000 रुपीज़ में आज हमारे टेक कम्युनिटी स्टोर पर बिल्ड किया है। ना फॉर द प्रोसेसर वी आर गोइंग विथ Ryzen 5 8500G, जिसके अंदर आपको यार रेडियन का 740M ग्राफिक्स मिल जाता है। दैट मीन्स कि आपको ग्राफिक कार्ड की जरूरत नहीं है, हल्की फुल्की गेमिंग एंड वीडियो एडिटिंग जैसा काम करने के लिए। एंड यहाँ पे मदरबोर्ड हमने ये वाला लगाया है जो कि MSI का P650M वाईफाई मदरबोर्ड, वाईफाई ब्लूटूथ मिल जाता है ठीक ठाक से, VRM सेक्शन। एंड यहाँ पे आप लोगों को यार 4 रैम स्लॉट मिल जाता है। बाकी यहाँ पे हमने 16GB की सिंगल स्टिक रैम लगाई है जो कि है XPG की लांसर ब्लेड सिंगल स्टिक लगा रहे हैं। एंड यहाँ पे हीट सिंक के साथ आती है, 56 मेगाहर्ट्ज पे क्लॉक्ड है। आफ्टर दैट यहाँ पे हमने एक 512GB का NVMe लगाया है जो कि है क्रूसियल का P3+। सेकेंडरी हार्ड ड्राइव नहीं लगा रहे हैं। एंड लास्ट में 650 वोट का हमने एंटी स्पोर्ट का RX 650 PSU लगाया है। तो फ्यूचर में GPU ऐड करना हो तो इजीली भाई कर सके। बाकी केस यहाँ पे हमने एंटी स्पोर्ट का SX7 लगाया है। फ्रंट में यहाँ पे मैच मिल जाता है, 3 ARGB फैन मिल जाते हैं जिनको आप कंट्रोल भी कर सकते हो। तो कुछ इस तरह का खूबसूरत सा पीसी बनाने के लिए हमारी टीम से कांटेक्ट कर लेना, जिनका कांटेक्ट नंबर ये रहा। एंड हम पैन इंडिया भी शिपिंग करते हैं।